ये कपड़ा क्या करेगा? बांधने वाला काम है क्या ना? कपड़ा एक बार काम आता है ना। कौन पैर थोड़ा सा पीछे कर। वहाँ तो ऐसा हो गया तो ये पाहुना हो गया कैसे नहीं ये पुनः और रचने करता हूँ लोग यहाँ बंधा सकता था मार्केट हाँ रे आज हाँ तो आज लगल था हम आ रहे थे उस टाइम लगल हाँ अपने से गाना गाता वो लोग हाँ अरे भयंकर बहुत ही ज्यादा भीड़ है आज लेकिन हाँ हाँ पावर पोस्ट पर आ रहे हैं अब कुदाएंगे गाड़ी अभी मजा आएगा ना भिड़ो पावर पोस्ट था रे तेज भी है ग्राउंडवा तेज भी है ग्राउंडवा टफ ग्राउंड है पूरा हवा में लगभग घूमे हैं ओहो एक और भाई सब क्लियर आ गया और आगे कुछ गया इतना ही तो पूरा मौज कर दे रहे यार। अच्छा हमको सिखा रिया है।
होगा कहीं का। वही जा रहा था चले चल गया। रुको जरा, सबर करो। वहाँ लगाओ, लगान तुम इस साइड पवन, इस साइड हटाओ। चलो चलो खींचो आगे चलो। ढकलो ट्रेन कहीं ना आ जा। अरे कहना क्या चाहते हो? खींचो ब्रेक। बस 11:30 चला। खींचो ब्रेक। मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया माँ। ये दुनिया बहुत खराब है माँ। चांदो चको खींचो आगे भाई। तो हो जाएगा थोड़ा। ओ लगाए टकाए खाना देना का वाह क्या शॉट रहा है नीचे, क्या रोड है। ए कने सुतरा लेग रहा नहीं सर ए जगह नहीं होगा ना। गजब बेइज्जती है। हम लोग के पीछे कहाँ आता है तुम लोग यार। वाह देखो दामोदर नदी। यहीं से तो गड़िया हम लोग इधर कुदा दिए थे उस दिन, अच्छा हमको सिखा रिया है। जो तेजी में आ रहे थे उधर लम्हा दिए थे। हाँ ये तो कोई रोडो है ना, इधर से तेजी से आ सीधे उधर, यही रोडन बोला, यहीं से ना जाना। अरे गलत जगह रुके हैं। कोई ग्राउंड है यहाँ टाण वाला। हाँ अच्छा ठीक है। बोले जा। ओह नो। अरे यार ब्रेकर दे दिया। हाँ ये सब लगता है खिलाड़ी है।
पूरा घुसा दिया करेंगे।